Hey there. Subscribe to my channel and also press this bell icon so you can get latest video notifications. And this is absolutely free. आज मैं आपको बताऊंगी नज़ला, जुकाम, गले की खराश और रेशे को कम करने के बेहतरीन घरेलू टोटके। गले में हर वक्त रतूबत गिरने को केरा कहते हैं। खाना खाने के बाद इसकी मिकदार में इजाफा हो जाता है। कभी सफ़ेद और कभी जर्द रंग का रेशा होता है। यहाँ तक सुबह उठने पर हलक रेशे से भरा होता है। सूखने के बाद गला कुछ बेहतर हो जाता है, लेकिन बाज़ औक़ात इतना बढ़ जाता है कि सांस लेना भी मुश्किल हो जाता है। केरा के मुसलसल अमल से दमा की बीमारी भी लाजमी हो जाती है और वक्त से पहले सर के बाल भी सफ़ेद हो जाते हैं। नसियान और ज़ैफ़े बसर का आर्जा भी लाहक हो जाता है। दांत और समात भी कमज़ोर हो जाती है। तो अब आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि आज हम आपको ऐसे चंद घरेलू टोटके बताने जा रहे हैं जिनके इस्तेमाल से आप इस बीमारी से आसानी से छुटकारा पा सकते हैं। नंबर 1, चने भुने हुए आधा पाव, देसी घी 2 चम्मच और गुड़ हस्बे ज़रूरत ले लें। चने अच्छी तरह पीस कर इसमें हस्बे ज़रूरत गुड़ मिलाकर अच्छी तरह मिक्स करने के बाद इसमें देसी घी शामिल करके मिक्स करके महफूज कर लें। रात को सोने से पहले बड़ों को 2 चम्मच और छोटों को 1 चम्मच खिला दें। इसके बाद दूध या पानी का इस्तेमाल ना करें। नंबर 2, सौंफ 20 ग्राम, मुलट्ठी 20 ग्राम और शहद हस्बे ज़रूरत लें। मुलट्ठी का पाउडर तैयार करके इसमें सौंफ और शहद डालकर महफूज कर लें। सुबह शाम 1-1 चम्मच खाएं। इससे पुराने नज़ला, जुकाम और रेशा से मुकम्मल छुटकारा मिल जाता है। नंबर 3, बलगम का बार बार हलक में गिरना और नज़ला केरे का बेहतरीन इलाज है कि सुख्त चैन नामी दरख्त, जिसकी मिसवाक भी मशहूर है, इस दरख्त की फलियां लेकर पीस कर पाउडर बना लें। सुबह शाम 1/4 चम्मच ताज़ा पानी से इस्तेमाल करें और बच्चों की सूरत में मिकदार को कम कर लें। सिर्फ चंद दिन के इस्तेमाल से केरे का मुकम्मल खात्मा हो जाता है। नंबर 4, बादाम, खसखस और सौंफ बराबर मिकदार में लेकर अच्छी तरह पीस कर महफूज कर लें। सुबह शाम नीम गर्म दूध से 1-1 चम्मच इस्तेमाल करने से बहुत जल्द फ़ायदा होता है। नंबर 5, शहद में मुलट्ठी पाउडर मिलाकर चाटने से पुराना रेशे से छुटकारा मिल जाता है और मुलट्ठी का कहवा बनाकर पीने से भी रेशा खत्म हो जाता है। नंबर 6, 5 बादाम और 3 अदद काली मिर्च लेकर अच्छी तरह चबा कर खा लें। सिर्फ 1 हफ्ते में ही रेशा खत्म हो जाएगा इंशाल्लाह। नंबर 7, अंडा उबालकर इस पर काली मिर्च लगाकर नेहार मुँह खाने से भी रेशे का मर्ज खत्म हो जाता है। नंबर 8, नीम गर्म दूध में शहद मिलाकर पीने से भी रेशा खत्म हो जाता है। नंबर 9, असल जैतून का तेल लेकर ड्रॉपर में डालकर रख लें। रात को सोने से पहले 1-1 कतरा नाक के नथनों में डालने से पुराना जुकाम और रेशा खत्म हो जाता है। नंबर 10, कलवंजी का जोशादा बनाकर पीने से नज़ला, जुकाम और रेशा का बेहतरीन हल है। 1 गिलास पानी में 1 चम्मच कलवंजी डालकर जोशादा तैयार करके इस्तेमाल करना बेहद मुफीद है।